بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. تمام تعريف الله وحده لا شريك لي لائق ذباحه بعده صلاة وسلام نازل هو أقاي نام دار أحمد المصطفى محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم بربيش بها بشمار. जैसा कि पिछले दर्स में इस किताब मुख्तसर मगर बड़ी कीमती किताब की शरह का आगाज़ किया गया था, इंशाल्लाह इस सिलसिले की आज दूसरी कड़ी इस दर्स में पेश की जाएगी इंशाल्लाह। और जो मुअल्लिफ रहमहुल्लाह ने चार कायदे बयान फरमाए हैं तौहीद को समझने के लिए, उनमें से इंशाअल्लाह दो कायदों का ज़िक्र आज के दर्स में होगा बिइज़्निल्लाह ताला। और पहला दर्स जो गुज़रा है बतौर तमहीद, उसमें ये बात ज़िक्र की जा चुकी है कि इंसान की ज़िंदगी का मकसद अल्लाह वहदहु ला शरीक की इबादत करना है। अब अल्लाह वहदहु ला शरीक की इबादत कमा हक़्क़हू हो सके, जिस तरह अल्लाह को मतलूब है, जिस तरह से अल्लाह हमारी इबादत से राज़ी होगा, वो उसका पता हम कैसे चलाएंगे, कैसे परखेंगे कि हम जिस तौहीद को मान रहे हैं, जिस तौहीद पर हम चल रहे हैं, वो वही तौहीद है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन चाहता है, या उसमें कुछ हमने अपने समझ के मुताबिक कुछ कमी और ज़्यादती कर दी है, कोई तसर्रुफ़ कर दिया है, हम ये समझ बैठे हैं कि यही तौहीद अल्लाह को मतलूब है, लेकिन हकीकत में ये तौहीद अल्लाह को नहीं चाहिए। तो उसके ताल्लुक़ से ये चार कायदे बड़े कीमती कायदे हैं, बड़े ही कीमती कायदे हैं, और जैसा कि आप देखेंगे। और ये अगर आप शार्ट में मुख्तसर इसका यानी ख़ुलासा दो दो तीन तीन जुमलों में रख कर अगर हमेशा अपने पास रखें या अपने जहन में महफूज रखें तो इंशाअल्लाह आपके लिए बड़ा ही मुफीद होगा। तो मुअल्लिफ रहमहुल्लाह फरमाते हैं अल-क़ायदतुल उला, पहला कायदा यानी इस तौहीद को पहचानने का, अंता अलम, आप जानो या आपको इस बात का इल्म होना चाहिए कि अन्नल कुफ़ार अल्लज़ीन क़ातलहुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुक़िर्रून अन्नल्लाह हुवल ख़ालिकु अर्राज़िकु अल-मुही अल-मुमीत अल-मुदब्बिर लिजमीअल उमूर वलम युदख़िलहुम ज़ालिका फ़िल इस्लाम वद्दलील क़ौलुहु तआला। सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यहाँ जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम लेकर आए मक्का मुकर्रमा के अंदर और अपनी कौम वालों के सामने इस्लाम को पेश किया, तौहीद को पेश किया, सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
جس چیز سے دعوت کا آغاز کیا وہ آپ کا یہ بڑا مشہور جملہ ہے، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، اے میری قوم کے لوگوں لا الہ الا اللہ کہو کامیاب ہو جاؤ گے، لا الہ الا اللہ کہو کامیاب ہو جاؤ گے۔ اب لا الہ الا اللہ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم کے لوگوں نے کہہ لیا اور اپنے شرک پر باقی رہے جیسا کہ وہ پہلے کرتے تھے، یا کیا ان کا رد عمل کیا ہوا؟ اگر آپ ان کا رد عمل دیکھنا چاہتے ہیں تو اللہ رب العالمین نے اس کا نقشہ کھینچا ہے، سورہ صاد کے اندر 5 نمبر کی آیت ہے اور اس کے آگے پیچھے کی آیتیں بھی قرآن کی تلاوت کر کے اس کا ترجمہ پڑھ کے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ لیکن انہوں نے بڑا تعجب کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جادوگر کہا، مجنو کہا، کہا انہیں کیا ہو گیا ہے؟ اجعل الالہۃ الہا واحدا، اجعل الالہۃ الہا واحدا، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کو کیا ہو گیا ہے؟ یہ پاگل ہو گیا یا ان کے اوپر جادو ہو گیا؟ یہ جو کام ہم 360 خداؤں سے لیتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ایک خدا کافی ہے۔ اب یہاں انہوں نے نوٹ کرنے کی چیز ہے، ان لوگوں کو صحیح عربی معلوم تھی اور لا الہ الا اللہ کا حقیقی مفہوم سمجھتے تھے، اس لیے جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمہ طیبہ کی دعوت کا آغاز کیا تو وہ بپھر گئے۔ کہا یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم گویا کہ ہمارے 360 بتوں سے ہمارا رشتہ ناتا توڑ کر صرف ایک اللہ سے جوڑنا چاہتے ہیں۔ اجعل الالہۃ الہا واحدا ان ھذا لشیء عجاب، کہا یہ تو بڑی عجیب بات ہے، بڑی تعجب خیز بات ہے کہ ہم 360، ایک بارش کا خدا، ایک اس چیز کا خدا، ایک جنگ میں فتح دلانے والا خدا، اور ایک یہ کیے، اور یہ کہتے ہیں نہیں، لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی معبود مگر اللہ۔ یعنی یہ ہم اگر لا الہ الا اللہ کو قبول کرنا ہے تو پہلے یہ 360 بتوں کا، جو باطل، جو پتھر بنا کے ہم نے اسٹیچو بنا کے ہم نے بت بنا کے رکھے ہوئے ہیں، ان سب کا انکار کرنا پڑے گا، پھر ایک اللہ کا جب اقرار کریں گے تب یہ لا الہ الا اللہ کا مفہوم ادا ہوگا، ورنہ تو نہیں۔ تو وہ چونکہ سمجھنے والے تھے لا الہ الا اللہ کا، اس لیے انہوں نے، آج ہمارے جو لوگ ہیں ایک طرف لا الہ الا اللہ بھی کہتے ہیں، دوسری طرف جا کر چادر بھی چڑھانا شروع کر دیتے ہیں، مرغا ذبح کرنا شروع کر دیتے ہیں، غیر اللہ کے لیے نظر و نیاز شروع کر دیتے ہیں، کوئی فرق نہیں پڑتا، اس لیے کہ ان کو سمجھ میں نہیں آتا کہ لا الہ الا اللہ کا معنی کیا ہے، سمجھئے لا الہ الا اللہ کا تقاضا کیا ہے۔ لیکن جس قوم کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک اللہ کی طرف دعوت دینے کے لیے بھیجا گیا تھا، وہ لوگ عرب قوم تھے، لا الہ الا اللہ کا معنی کما کہو، اس کا تقاضا، اس کا مقتضا سمجھتے تھے، اس لیے انہوں نے نہیں کہا کہ ٹھیک ہے چلو کہہ رہے ہیں، کون ان کا انکار کرے، چلو ان کی بات بھی مان لیتے ہیں اور اس سے کیا فرق پڑتا ہے، تو ہم تو دراصل ایک اللہ کو مانتے ہی مانتے ہیں، تو چلو لا الہ الا اللہ بھی بول لیتے ہیں، باقی ہمارا کام دوسروں سے تھوڑا بہت جو ہمارے قریب کرنے والے لوگ ہیں، وہ آگے بات آ رہی ہے انشاءاللہ، تو یعنی دونوں طرف ہمارا چلتا رہے گا، کیا فرق پڑتا ہے؟ نہیں۔ تو یہاں پر میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اب یہ مؤلف رحمہ اللہ ہم کو یہ بات یاد دلانا چاہ رہے ہیں کہ ان الکفار الذین قاتلہم رسول اللہ، جب انہوں نے نہیں مانا، اللہ کی بات نہیں مانی، لا الہ الا اللہ کا کلمہ نہیں پڑھا، گواہی نہیں دی اللہ کی وحدانیت کی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی، تو 13 سال تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی بات کی دعوت مختلف انداز میں، کبھی تنہا، کبھی میلے میں، کبھی جماعت میں، کبھی مسجد کے پاس، کبھی سرگوشی کے ساتھ، کبھی اعلانیہ، کبھی کیسے بھی آپ کرتے رہے کرتے رہے کرتے رہے، اور جتنے لوگوں کو اللہ رب العالمین نے توفیق دی وہ دائرہ اسلام کے اندر داخل بھی ہوئے، لیکن بہت زیادہ تعداد میں نہیں ہوئے۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آ گئے
اور اللہ رب العالمین نے آپ کو مشرکین پہلے اپنا دفاع کرنے کی اجازت دی اور اس کے بعد مشرکین کے ساتھ جنگ کرنے کی اجازت دی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن لوگوں کے ساتھ جنگ کی وہ کون لوگ تھے؟ پہلی جنگ جو لڑی گئی کس کے ساتھ لڑی گئی تھی؟ پہلی جنگ اسلام کے اندر کس کے ساتھ لڑی گئی؟ خاندانوں میں سے. کون سی جنگ لڑی گئی پہلے نمبر پہ؟ جنگ بدر. غزوِ بدر. کون تھے؟ ایک طرف تو مدینہ کے مسلمان تھے, ٹھیک ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں. دوسری طرف کون لوگ تھے؟ مکہ کے لوگ. ابو جہل ابو لہب کی قیادت میں مکہ کے لوگ تھے. 1000 کفار آئے تھے کہ ہم مسلمانوں کو مزہ چکھائیں گے آج. ایک طرف سے مسلمان, دوسری طرف سے کافر, اور یہ ایگزیکٹ مکہ کے کافر تھے, وہی کافر تھے جن لوگوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا آغاز ہوتے ہی آپ سے دشمنی ٹھان لی تھی, وہی لوگ تھے. آج ہمارے لوگوں کی طرح ان کو حکمت نہیں آتی تھی کیا؟ نہیں, سب حکمت آتی تھی, لیکن دراصل یہ لا الہ الا اللہ کا جو تقاضا ہے وہ سمجھتے تھے. لا الہ الا اللہ کا معنی کما حقہ جو مفہوم ہے وہ سمجھتے تھے. ہمارے لوگ چونکہ سمجھتے نہیں اس لیے کہتے کوئی مشکل نہیں ہے. ادھر لا الہ الا اللہ بھی پڑھو اور ادھر غیر اللہ کو پکارتے بھی رہو, کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. لیکن نہیں, ان لوگوں کو فرق پڑتا تھا. وہ لوگ سمجھتے تھے کہ لا الہ الا اللہ ہم سے کیا تقاضا کرے گا, پڑھتے ہی ہم کو اللہ کے علاوہ جتنے بھی معبود ہم جن کو مانتے ہیں سب سے ہم کو انکار کرنا پڑے گا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قتال کیا کفار مکہ سے, پہلی جو لڑائی لڑی, اب سوال یہاں پر یہ ہے کہ کیا وہ لوگ اللہ کا انکار کرتے تھے بالکل لیا, یا اللہ کو اللہ خالق نہیں مانتے تھے, رازق نہیں مانتے تھے, اللہ کو عبادت کے لائق نہیں مانتے تھے؟ چکر کیا ہے, معاملہ کیا تھا ان کا؟ اگر آپ قرآن کی آیتوں کی طرف رجوع کریں مختلف, اور قرآن جگہ بجگہ بھرا ہوا ہے اس طرح کی آیتوں سے, وہ لوگ اللہ کو خالق بھی مانتے تھے, رازق بھی مانتے تھے, رب بھی مانتے تھے, سب کچھ مانتے تھے, اور حقیقی اللہ اللہ کو ہی مانتے تھے. حقیقی معبود جو ہے ان کو وہ اللہ کو ہی مانتے تھے. لیکن جس طرح آج ہمارے بھائی لوگ بہت سارے کہتے ہیں کہ ہم ان جو ہے یہ بابا کو پوچھتے ہیں, یہ بابا ہمارا دراصل اللہ نہیں ہے, لیکن یہ تھوڑا بزرگ ہے, پہنچا ہوا انسان ہے, تو یہ ہماری بات اللہ تک پہنچا دے گا. دیکھ لیں ذرا عبد الواحد بھائی, یہاں مؤلف رحمہ اللہ اسی بات کی طرف یعنی اشارہ کر رہے ہیں. ان الکفار الذین قاتلهم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقرون ان اللہ هو الخالق, وہ لوگ بھی اس بات کو مانتے تھے, اس بات کا اقرار کرتے تھے کہ اللہ ہی خالق ہے, اللہ ہی رازق ہے, اللہ ہی زندگی دینے والا ہے, اللہ ہی موت دینے والا ہے, اللہ ہی تمام امور کا مدبر ہے. اس کائنات کے اندر ایک پتہ بھی اگر ہلتا ہے تو رب کائنات کے حکم سے ہی ہلتا ہے. یہ ان کے ایمان میں بھی داخل تھا, لیکن اس کے باوجود بھی ان کے عقیدے میں یہ چیز بیٹھی ہونے کے باوجود, راسخ ہونے کے باوجود کہ حقیقی اللہ, حقیقی معبود اللہ ہی ہے, رازق اللہ ہی ہے, خالق اللہ ہی ہے, اس کے باوجود ان کے اس عقیدے نے ان کو اسلام کے اندر داخل نہیں کیا. اگر ان کے یہ عقیدہ رکھنے سے اگر وہ اسلام میں داخل ہو جاتے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر ان کے ساتھ لڑائی کرنے کی کیا ضرورت پڑتی؟ کوئی ضرورت تھی ان کو لڑائی کرنے کی؟ کوئی ضرورت نہیں تھی. اب آپ کہیں گے نہیں ہے, آپ اس کو ثابت کیجئے بھائی کہ مکہ کے لوگ اللہ کو اللہ مانتے تھے, انکار نہیں کرتے تھے. تو وہی میں کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک آیت نہیں, بے شمار آیتوں کے اندر قرآن کریم کے اندر اللہ رب العالمین نے اس چیز کو ثابت کیا ہے, اور بڑی تفصیل کے ساتھ ثابت کیا ہے. جس میں سے ایک آیت میں سورہ مومنون کی یہاں پڑھوں گا, اور اسی طرح سے سورہ سواد کی آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھا, سورہ زمر کی ایک آیت ہے, ٹھیک ہے,
سورہ مومنون میں آپ جائیں گے تو ایک آیت میں نے لیا ہے وہاں سے، لیکن اس کے پہلے اور اس کے بعد کی آیتیں بھی اسی مضمون کو ثابت کرتی ہیں۔ کیا ہے مضمون؟ کہ اگر آپ ان سے پوچھیں گے کہ بھائی خالق کون ہے، رازق کون ہے، مالک کون ہے، تو سیدھا بولیں گے اللہ ہی ہے۔ یعنی ان کے عقیدے میں یہ چیز بیٹھی ہوئی ہے، یہ کوئی وہ نہیں ہے۔ اب یہ اللہ ثابت کر رہا ہے تو اللہ کی بات کو تو ہم جھوٹ نہیں کہہ سکتے نا، کہ بھائی اللہ ابھی جھوٹ بول رہا ہوگا۔ نہیں نہیں مکہ والے اللہ کا انکار ہی کرتے تھے، صرف ایک ہی عقیدہ تھا ان کے پاس۔ کیا ہے آیت؟ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں، قل، آپ فرمائیے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے، من یرزقکم من السماء والارض، آسمان سے اور زمین سے تم کو روزی کون دیتا ہے؟ ام من یملک السمع والابصار، کان کا یا نگاہوں کا مالک کون ہے؟ ومن یخرج الحی من المیت، میت سے زندہ کو کون نکالتا ہے؟ اور میت کو زندہ کو میت سے کون نکالتا ہے؟ اور میت کو زندہ سے کون نکالتا ہے؟ ومن یدبر الامر، معاملات کی تدبیر کون کرتا ہے؟ تو کیا جواب دیں گے یہ لوگ؟ فسیقولون اللہ، یہ لوگ کہیں گے کہ یہ سب کام تو اللہ ہی کرتا ہے۔ یعنی یہ کافروں کا عقیدہ اللہ رب العالمین ثابت کر رہا ہے یہاں پر، کہ کافروں کے عقیدے میں یہ چیز بیٹھی ہوئی تھی، یہ متزلزل عقیدہ نہیں تھا ان کا، راسخ عقیدہ تھا۔ بس ان میں کمی کیا تھی جس کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے ساتھ لڑائی کرنی پڑی؟ کہ یہ عقیدہ رکھنے کے باوجود بھی وہ اللہ کے ساتھ غیر اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے۔ جو کام اللہ کے لیے خاص کرنا چاہیے وہ اللہ کے لیے انہوں نے خاص نہیں کیا تھا، بلکہ غیر اللہ کو بھی اس میں سے تھوڑا دے دیا کرتے تھے۔ تو اسی کی وجہ سے وہ لوگ کیا ہو گئے؟ کافر گردانے گئے، مشرک گردانے گئے، اور اسی کی وجہ سے وہ لوگ، یعنی ان لوگوں کو یہ وعید سنائی گئی کہ تم لوگ ہمیشہ کے لیے جہنم کے اندر رہو گے، ہمیشہ کے لیے جہنم کے اندر رہو گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا ہے، فرمایا، امیر تو ان اقاتل الناس حتی یشہدوا ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ ویقیم الصلاۃ ویؤتی الزکاۃ۔ مجھے لڑائی کرنے کا، لوگوں سے لڑائی کرنے کا حکم دیا گیا، یہاں تک کہ وہ لوگ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی گواہی دے دیں، نماز پڑھنے لگیں، زکوٰۃ ادا کر دیں۔ فَإِن فَعَلُوا ذَلِكَ، اگر یہ سب کام انہوں نے کر لیا، عَصَمُوا مِنِّي دِمَاءَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ، تو مجھ سے اپنی جانوں کو اور اپنے مالوں کو محفوظ کر لیا، إِلَّا بِحَقِّ الْإِسْلَامِ، مگر اسلام کے حق کے ساتھ، وَحِسَابُهُمْ عَلَى اللَّهِ، اور ان کا حساب اللہ پر ہے۔ اب دیکھیے یہاں پر، حتی یشہد اللہ الہ الا اللہ، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ لڑائی کریں کافروں سے جب تک کہ وہ اللہ کے، یعنی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی گواہی نہ دے دیں۔ ٹھیک ہے، اب لا الہ الا اللہ کی گواہی وہ لوگ کیوں نہیں دے رہے؟ وہ جو میں نے شروع کی بات کہی تھی، اجعل الالہۃ الہا واحدا، ان کو یہ تھا کہ ہم لا الہ الا اللہ جیسے پڑھیں گے ویسے ہم کو تمام معبودان باطلہ کا انکار لازم آ جائے گا، اور ہم کو سب سے اپنا رشتہ ناتا جوڑ کر، جس طرح سے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے دین حنیفی کا اظہار کرتے ہوئے انی وجہت وجہی فرمایا تھا، ان صلاۃ و نسکی و محیا و مماتی للہ رب العالمین فرمایا تھا، اسی طرح سارے لوگوں کو، اور یہی حکم، یہی نبیوں کے بعثت کا مقصد یہی تھا کہ غیر اللہ کی عبادت سے نکال کر اللہ کی عبادت کی طرف لانا ان کو۔ اور اسی طرح سے چند آیتیں، وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّن خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُونَ اللَّهُ، اگر آپ پوچھیں گے کہ آسمانوں اور زمین کو کس نے پیدا کیا، تو یہ کافر لوگ بولیں گے اللہ نے پیدا کیا۔ قُلْ مَن رَبُّ السَّمَاوَاتِ السَّبْعِ وَرَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ سَيَقُولُونَ لِلَّهِ قُلْ أَفَلَا تَتَّقُونَ، یہاں بھی وہی بات ہے، آپ پوچھیے ان سے کہ ساتوں آسمان کا رب اور عرش عظیم کا رب کون ہے، تو کیا کہیں گے؟ سیقولون للہ، کہیں گے یہ سر سبھی، یہ آسمان اور یہ زمین اور یہ عرش عظیم، یہ سب اللہ کی ملکیت ہے، سب اللہ کی ہے، اللہ نے پیدا فرمایا۔ قل افلا تتقون، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم ہو رہا ہے کہ ان سے بولو
कि जब ये सब अल्लाह का ही है, जब अल्लाह इतना अजीम है, इतनी बड़ी बड़ी मखलूक़ात का खालिक है, राज़िक है, तो फिर अफला तत्तकून, तो उस अल्लाह से तुम डरते नहीं, उस अल्लाह को छोड़कर तुम गैरुल्लाह को की तरफ जाते हो, गैरुल्लाह की इबादत करते हो। और भी यानी बहुत सारी आयतें इस सिलसिले में हैं जो ये बात साबित करती हैं कि कुफ़ार मक्का के अकीदे में तौहीद रुबूबियत, अभी हम बात करते हैं ना तकसीम करके तौहीद रुबूबियत और तौहीद उलूहियत और तौहीद अस्मा व सिफात, तो तौहीद रुबूबियत जो है यानी अल्लाह को रब मानना और रब के अंदर बहुत सारी सिफात यानी खालिक होना, राज़िक होना, मुदब्बिर होना, ये सारी चीज़ें शामिल होती हैं रब के अंदर। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन यानी सारी कायनात का, सारे जहानों का रब है, पालनहार है, उसमें बहुत सारी चीज़ें शामिल हो जाती हैं। तो बहरहाल तौहीद रुबूबिया, तौहीद रुबूबिया में आप देखेंगे हत्ता कि अभी तक अगर आप अपने हिंदू पाक के हिंदुओं को भी देखें तो उनके अकीदे में भी बिल्कुल कुफ़ार मक्का की तरह ये अकीदा बैठा हुआ है कि असल भगवान और असल अल्लाह तो वही है और वो आसमान की तरफ, हत्ता कि सुभान अल्लाह, ये फितरी तकाजा देखिए इंसान की नियाजमंदी का और रब्बुल आलमीन की तरफ उनके झुकाव का, ऑटोमेटिक उनको नहीं मालूम है कि रब किधर है, लेकिन आप हिंदू से भी वो सीधा आसमान की तरफ हाथ उठाएगा, निगाह भी उठाएगा। इसका मतलब उनकी फितरत के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह चीज़ भर दिया है अपनी तरफ मुतवज्जे होना। और इलाह के मानी में से एक माना यह भी है कि दिल उसकी तरफ मुतवज्जे होते हैं बंदगी के साथ, अल्लाह की बंदगी को बंदा यानी कभी कभी गैर शऊरी तौर पर कबूल करता है। तो आप बहुत कम लोगों को यानी अगर पूरी दुनिया के नक्शे पर अगर तौहीद रुबूबियत के सिलसिले में लोगों का अकीदा परखें आप, तो बहुत कम मुट्ठी भर लोग जो जिनको हम मुल्हिद बोलते हैं, जिनको मुल्हिद बोलते हैं, लादीन बोलते हैं, यानी वो रब में उनका ईमान ही नहीं होता है, जो गॉड इज़ नथिंग बोलते कि अल्लाह कुछ नहीं है, ये पूरा सिस्टम यूँ ही चल रहा है खुद से, समझ गए, तो वही सिर्फ मुट्ठी भर लोग आपको मिलेंगे। वरना देखिए इस अभी जो सरजमीन है उस पर सबसे बड़ा जो मज़हब है इस्लाम के करीब करीब वो ईसाइत का मज़हब है कि नहीं है। वो सब किसको मानते, अल्लाह को मानते, अल्लाह को असलन बुनियादी तौर पर अल्लाह को मानते, फिर उसके बाद वो बोलते हैं अल्लाह तीन में है और तीन अल्लाह में है, वो एक अलग उनका जो मसला है वो अलग, लेकिन बेसिकली वो अल्लाह पे ईमान रखते हैं, समझ गए। उसके बाद हम मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह, सबका ये अकीदा है अल्लाह ही, जो लोग यानी अमल के एतबार से या उनके अकीदे में खराबियां आई हैं, जो मैंने कहा वो खराबियों की वजह ला इलाहा इल्लल्लाह को ना समझना है हकीकत में, समझ गए। तो ये सब रुबूबियत के अंदर कोई इख्तलाफ नहीं, रुबूबियत का इकरार सब करते हैं और रुबूबियत यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन के रब होने का, खालिक होने का, मालिक होने का, यहाँ झगड़ा ज़्यादा नहीं है। जैसे कि अभी यहाँ ये साबित किया गया कि मक्का वाले भी जिनकी इस्लाह का मिशन लेकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले नंबर पर भेजा गया था कि आप मक्का के अंदर पैदा हुए, आप दावत का आगाज़ कहाँ करेंगे, मक्का से ही दावत का आगाज़ करेंगे, उन लोगों के अकीदे में अल्लाह के नबी अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया कि वो लोग अल्लाह की रुबूबियत का अकीदा रखते हैं, इकरार करते हैं अल्लाह के रब होने का। तो झगड़ा यहाँ नहीं है, झगड़ा इसके बाद वाले में है। चलें उसको उतनी पे ही रहने देते हैं, दूसरा कायदा और इंशाल्लाह उसके बाद थोड़ी सी बात और वाजे हो रही है। अच्छा अब नंबर ये आया कि भाई ठीक है अल्लाह को तो लोग खालिक मान रहे हैं, ठीक है, फिर वजह क्या है कि अल्लाह को छोड़कर गैरुल्लाह की तरफ जाते हैं लोग, वजह क्या है, सबब तो कुछ कोई चीज़ तो होगी ना भाई कि जो उनको अल्लाह को अपना खालिक मालिक राजिक रब मानने के बावजूद भी अल्लाह को छोड़कर इधर उधर चले जाते हैं, क्या वजह है इसकी जी, आबा परस्ती, एक बहुत बड़ी वजह है और कुरान ने उसको साबित किया है।
कुरान ने उसको साबित किया है। लेकिन जहाँ से भी गुमराहियाँ शुरू हुई हैं, चाहे उनके आबा व अजदाद की बात या अमूमी तौर पर अगर सही बुखारी की हदीस देखें जिसमें शैतान ने आदम अलैहिस्सलाम के औलाद के अंदर शिर्क को पैदा किया था, वो वसीला बनाया कि तुम्हारे आबा व अजदाद हैं और बड़े नेक थे, ऐसा सालिहीन के एहतराम में हद से तजावज़ करना, नेक लोगों के एहतराम में हद से तजावज़ करना। अब वही है कि आप ठीक है, नेक लोगों का एहतराम तो ये हमारा फ़र्ज़ है और हमारे आदाब में, इस्लामी आदाब में शामिल है, मल्लम युक्किर कबीरना वलम मल्लम यरहम सगीरना वलम युक्किर कबीरना फलैसा मिन्ना, जिसने बच्चों पे शफ़क़त नहीं किया, बड़ों की तज़ीम नहीं की, वो हम में से नहीं है, ये तो हमारा दीन सिखलाता है। लेकिन नहीं, हर किसी के अदब का, हर किसी की इज़्ज़त का, एहतराम का एक उसकी एक हद है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुतय्यन कर रखा है, उस हद को पार नहीं करना है, उस हद को पार नहीं करना। जब बंदा उस हद को पार कर जाता है तो फिर वही बंदे के हद से वो निकल कर फिर माबूद के हद में दाखिल हो जाता है, ये सबसे बड़ी वजह। अब गलत फहमियाँ यहीं से शुरू होती हैं। सुनिए, मौलिफ रहमतुल्लाह अलकायदा सानिया जिक्र कर रहे हैं, أنهم يقولون ما دعوناهم وتوجهنا إليهم إلا لطلب القربة والشفاعة. क्यों, ये मौलिफ रहमतुल्लाह वो सबब बयान कर रहे कि भाई क्यों इन्होंने अल्लाह को छोड़कर गैरुल्लाह का रुख किया। एक शुबहा शैतान ने डाला वही नेक लोगों के कि ये नेक लोग हैं, सालेह लोग हैं, ये अजीम शख्सियत वाले लोग हैं, ये अल्लाह के यहाँ पहुँचे हुए बुज़ुर्ग हैं। और देखिए सुभान अल्लाह, यानी शैतान किस तरह से आपके पास आता है और यानी आपके दिल में ऐसे वसवसे डालता है और ऐसे दरवाजे से दाखिल हो जाता है कि आपको एहसास भी नहीं होता। बहुत सारे लोग सुभान अल्लाह जो अल्लाह की अजमत को नहीं समझते, अल्लाह के तौहीदुल अस्माए व सिफात यहाँ पर उसका अहम रोल होता है कि अल्लाह के नामों में से एक नाम तवाब भी है जिसके माने होते हैं तौबा कबूल करने वाला, गफ्फार भी है जिसके माने होते हैं बहुत ज़्यादा मगफरत करने वाला, तवाब के माने बहुत ज़्यादा तौबा कबूल करने वाला, गफ्फार के माने बहुत ज़्यादा मगफरत करने वाला, गफूर के माने बहुत ही ज़्यादा मगफरत करने वाला। तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की सिफात हैं, बंदा इन सिफात से गाफिल हो जाता है, शैतान आता है फिर क्या करता है, अरे यार तुम तो बहुत गुनहगार हो, अल्लाह की ज़ात तो बहुत बड़ी ज़ात है, अल्लाह के दरबार में तुम्हारा ये सियाह चेहरा आने के लायक नहीं है, है ना, होता है ना सबके, बहुत सारे लोग कहते हैं ना, अरे भाई हम तो गुनहगार आदमी हैं, हमारे अंदर क्या है, हम क्या कैसे ये काम करें। बहुत सारे लोग मस्जिद, हम गुनहगार, हम मस्जिद में कैसे आए, मस्जिद किसके लिए है भाई, अगर गुनहगार देखना है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुल्लु बनी आदम खत्ता व खैरुल खत्ताईन अत्तवाबून। एक हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ तक फरमाया कि अगर तुम लोग गुनाह नहीं करोगे या गुनाह नहीं करते, करोगे फितरत में है करोगे, लेकिन अगर गुनाह नहीं करते तो अल्लाह तुमको हटा देता, दूसरी मखलूक लाता जो गुनाह करते फिर तौबा करते इस्तिग़फ़ार करते और अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके तौबे को कबूल करता, उनकी मग़फ़िरत फरमाता। यहाँ तक बात है, लेकिन नहीं नहीं साहब, फिर शैतान आए क्या करा, क्या उसने अच्छा मौका मिल गया, पहले से उसने डाल दिया था कि तुम तो भाई गुनहगार हो, तुम अल्लाह के दरबार में आने के लायक नहीं हो डायरेक्ट, फिर क्या करो, तो अल्लाह के यहाँ पहुँचना है तो वसीला अख्तियार कर लो, क्या करोगे फिर, वसीला किन का अख्तियार करोगे, बुरे आदमी का वसीला तो नहीं अख्तियार करोगे, ये नेक लोग हैं इनका वसीला अख्तियार कर लो, ये लोग सिफारिश कर देंगे तुम्हारे लिए, ये लोग तुमको अल्लाह के करीब कर देंगे, ये उन लोगों की बात हो रही है मक्का के लोगों की। ठीक है, अब दलील सुनिए कि क्या वाकई मक्का के लोग ये अकीदा रखते थे और यही उनका कहना था कि हम लोग अल्लाह को छोड़कर जो गैरुल्लाह को पुकारते हैं, जो मक्का के 360 बुत उन्होंने रखे हुए थे उनको पुकारते हैं, क्या करने के लिए पुकारते हैं,
अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाते हैं सूरह ज़ुमर 3 नंबर की आयत, अला लिल्लाहि दीनुल खालिस, याद रखो दीन खालिस अल्लाह के लिए ही है। आगे फरमाते हैं वल्लदीन अत्तखदु मिन दूनिही औलिया, और वो लोग जिन्होंने अल्लाह को छोड़कर अल्लाह के अलावा औलिया बना रखे हैं, मा नअबुदुहुम इल्ला लियुकर्रिबूना इलल्लाह ज़ुल्फ़ा, उनका कहना क्या है, उनका हीला क्या है, उनका बहाना क्या है अल्लाह को छोड़कर गैरुल्लाह को पुकारने का, कि कहते हैं मा नअबुदुहुम, हम इन लोगों की इबादत इसलिए नहीं करते कि ये अपने आप में माबूद हैं हकीकत में, बल्कि हम इनकी यानी थोड़ी सी इबादत कर लेते हैं या इनकी इबादत इसलिए करते हैं, लियुकर्रिबूना इलल्लाह ज़ुल्फ़ा, ताकि ये हमको अल्लाह से करीब कर दें, ताकि ये हमको अल्लाह से करीब कर दें। क्या सच्चाई के साथ आप बताएं हमारे माहौल में अभी जो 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 जिन मुसलमान भाइयों के अंदर अल्लाह को छोड़कर गैरुल्लाह को अवलिया के नाम पर इख्तियार करने का अकीदा पाया जाता है, क्या उनका भी बहाना यही नहीं है कि ये पीर लोग हैं, ये नेक लोग हैं, ये ज़रा हमारी बात अल्लाह तक पहुँचा देंगे, हमको अल्लाह से करीब कर देंगे। सेम वही बात है, ये अल्लाह फरमा रहा है कुफारे मक्का के बारे में, लेकिन वही बात फिट हो रही है हमारे अपने भाइयों में जो ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं। मक्का के लोगों ने तो ला इलाहा इल्लल्लाह कहने से इनकार कर दिया था, लेकिन हम ला इलाहा इल्लल्लाह भी कहते हैं, लेकिन काम वही करते हैं जो मक्का वाले किया करते थे। और मैंने बताया वजह क्या है कि हम ला इलाहा इल्लल्लाह का तकाजा नहीं समझते हैं, इधर भी चलेगा उधर भी चलेगा। इन अल्लाह यहकुमु बैनहुम फीमा हुम फीही इख्तलिफून, अल्लाह ताला फैसला करेगा उनके दरमियान जिसके अंदर उनका इख्तलाफ है। इन्नल्लाह ला यहदी मन हुवा काज़िबुन कफ़ार, अल्लाह ताला झूठे और कुफ़ार को हिदायत अता नहीं फरमाता है। सिफारिश की बात है, और क्या करने के लिए करते हैं, सिफारिश की बात है, कहते भाई ये हम तो गुनहगार हैं, तो इनकी इनको हम थोड़ा सा इन तक जब हम रिसाई हासिल कर लेंगे तो ये हमको अल्लाह तक पहुंचा देंगे और अल्लाह के दरबार में हमारे लिए सिफारिश कर देंगे ये लोग। हत्ता कि सिफारिश का लफ्ज़ बाकायदा इस्तेमाल किया जाता है वक्तन फ़ौक्तन। उसकी दलील क्या है, वही वो भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया, सूरह यूनुस 18 नंबर की आयत है, फरमाया अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वयअबुदून मिन दूनिल्लाह, ये लोग अल्लाह को छोड़कर गैरुल्लाह की इबादत करते, कौन से गैरुल्लाह, मा ला यदुर्रहुम वला यनफअहुम, जो ना उनको नफ़ा पहुंचा सकते हैं ना उनको नुकसान पहुंचा सकते हैं। फिर क्या कहते, यानी देखिए नफ़ा अल्लाह ख़ुद फरमा रहा है, ये हमारी आपकी बात नहीं, किसी मौलवी की बात नहीं, किसी फ़ैलसूफ़ की बात नहीं, इमाम की बात नहीं, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का कलाम है, रेफरेंस मौजूद है, आप उठाकर सूरह यूनुस 18 नंबर की आयत आप पढ़िए तफसीर के साथ और देखिए, फरमाए वयकुलून, क्या कहते हैं लोग, हाउलाई शुफ़ाउना इंदल्लाह, ये लोग अल्लाह के पास हमारे सिफारिशी हैं, बस इनका ये रोल है, बस क्या रोल है, क्या किरदार है इनका, इन गैरुल्लाह का, इन वलियों का, इन जिन जिन कब्र वालों की हम पूजा करते हैं, या मक्का के लोग जिन जिन बुतों को 360 बुतों की पूजा किया करते थे, क्या था उनका, कि ये लोग इल्ला लियुकर्रिबूना इलल्लाह ज़ुल्फ़ा, पहली आयत में गुजर गया, हाउलाई शुफ़ाउना इंदल्लाह, ये दूसरी आयत की बात है। قل अल्लाह ने फरमाया अतुनबिउन अल्लाह बिमा ला यअलमु फिस समावाति वल अर्ध, अल्लाह के यहाँ सिफारिश किसकी कबूल होगी, सिफारिशी कौन बन पाएगा अल्लाह के यहाँ, तुम अल्लाह को खबर दे रहे हो, वलिल्लाहिल मसलुल आला, हर चीज मिन यानी हर पहलू से तशबीहात को फिट नहीं किया जा सकता। जब किसी को सिफारशी बनाना होता है तो कोई बंदा जिस तक रसाई आपको हासिल करना है वो हर किसी की सिफारिश कबूल कर लेता क्या, हर किसी की सिफारिश कबूल कर लेता, आप कंपनी में अगर मिसाल के तौर पर कंपनी का मालिक है या मैनेजर है,
वो उसका एक आम अदना दर्जे का एक लेबर जाए जिसकी उसके नज़दीक कोई वैल्यू नहीं है और वो किसी के लिए सिफारिश करे तो वो कबूल कर लेगा? नहीं ना। जिसकी मर्ज़ी जिससे आप सिफारिश करना चाहते हैं वो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक जिसको जिसकी सिफारिश चाहेगा कबूल करेगा, जिसकी सिफारिश चाहेगा ठुकरा देगा। है तो हमने ख़ुद से बना लिया ना कि भाई ख्वाजा मेनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह हैं या ये यगूस हैं, यऊक हैं, नसर हैं, ये फ़लाँ हैं, ये फ़लाँ हैं, ये लात है या उज्जा है, ये फ़लाँ है, ये हमको अल्लाह के करीब कर देगा या अल्लाह के यहाँ हमारी सिफारिश करेगा। अरे भाई अल्लाह ने इनको इजाज़त दिया सिफारिश करने की, इजाज़त नहीं दी है? कैसे हमको मालूम हो गया कि ये अल्लाह के यहाँ सिफारिश करेंगे तो कबूल भी हो जाएगी या सिफारिश कर भी सकते हैं, अल्लाह इनकी सिफारिश सुन भी लेगा? बहुत सारे लोग, यानी हम दुनिया की मिसाल करते हैं, मेज़ के पास आते ही, ऑफिस में आते ही कुछ कहना चाहते तो इशारे से बोल देते मेरे पास वक्त नहीं है, बाहर जाओ भी, है कि नहीं है? ये दुनिया की मिसाल है। वलिल्लाहि मसलुल आला। अभी आपको मैं बताता हूँ इंशाल्लाह कि अल्लाह किसकी सिफारिश कबूल करेगा और यानी किसके लिए कबूल करेगा। पहली बात, अल्लाह सबकी सिफारिश कबूल नहीं फरमाएगा और सबके लिए सिफारिश कबूल नहीं फरमाएगा, ये दोनों चीज़ें हैं अल्लाह के यहाँ। लेकिन हम अपनी मर्ज़ी से, और ये जो हमारे यानी मज़ारों पे मदफून जो जिनको हमने वली बनाया हुआ है उनकी तो अलग कहानी है, वो कुत्ता बिल्ली मजनून पागल नशेड़ी और चरसी और कौन कौन है, किसको किसको हमने वली बनाया हुआ है, वो एक अलग कहानी है और मुस्तकिल कहानी है, सुभान अल्लाह, बड़ी नसीहत की कहानी है वो भी। लेकिन अगर मान भी लेते हैं कि जो जिसको आपने अपना वली बनाया हुआ है वो वाकई अल्लाह का वली था, तो क्या अल्लाह उस वली की सिफारिश कबूल भी कर लेगा और वो भी आपके हक में कबूल करेगा, किसी मुशरिक के हक में कबूल करेगा? हैं, कैसे आपको पता चला? तो अल्लाह ने फरमाया कुल अतुनबिउन अल्लाह बिमा ला यालमु फिस्समा, आसमान और ज़मीन के अंदर जो कुछ है अल्लाह को तुम उसकी खबर दे रहे हो, अल्लाह को उसको नहीं मालूम? हैं, सुभान अल्लाह। तो बहरहाल यहाँ अर्ज करने का मतलब ये था कि भाई मुशरिक लोग जिनको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुशरिक कहा है और उनसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा इसी शिर्क की बुनियाद पे लड़ाइयाँ की हैं, वो शिर्क की नौईयत तो वही है जो हमारे अंदर आज शिर्क मौजूद है। याद रखिए मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह जिस किताब के मुअल्लिफ हैं, इस सरजमीन के अंदर जब उन्होंने अकीदे की इस्लाह का बेड़ा उठाया था, बिल्कुल हमारे हिंदुस्तान पाकिस्तान के अंदर जो कब्र परस्ती का जो यानी रिवाज और जो फैला हुआ है अकीदा, उससे कम ख़राब हालत यहाँ की नहीं थी। दरख्तों में भी अकीदा था कि यह दरख्त मुबारक है, मुकद्दस है और ऐसा है वैसा है, और ये हर ज़माने में होता आया है, कोई नई बात नहीं है। ये इंसान अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुसलमान लोग जा रहे थे, ग़ज़वे हुनैन का मौका है कि नहीं? वाक़या कितना मशहूर है, मशहूर है या नहीं मशहूर है? जा रहे थे तो इस्लाम में आने से पहले या जो लोग अभी भी कुफ्र पर बाकी थे उन लोगों के यहाँ एक मुकद्दस दरख्त था काफिरों के यहाँ, जिस दरख्त पर अगर वो जंग में जाने से पहले वो उस पर तलवार वगैरह लटका देते थे तो उनका ये अकीदा होता था कि अब हमको फतेह हासिल होगी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नए नए मुसलमान हुए थे लोग, मक्का के लोग, आपको मालूम है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10,000 की फ़ौज लेकर गए थे, जब मक्का फतेह हो गया हुनैन के लिए जाने लगे तो आपके साथ 12,000 की फ़ौज थी, ठीक है? तो 2,000 यकीनन मक्का के नए नए बहुत सारे मुसलमान उसमें शामिल रहे होंगे। तो उन लोगों ने कहा या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कमा लहुम ज़ात अनवात, यानी जो दरख्त था काफिरों के लिए जिसमें वो अपनी तलवारें वगैरह और अकीदा अपना मरबूत किए हुए थे, उसका नाम ज़ात अनवात था। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुसलमानों ने तलब किया कि ऐ अल्लाह हमारे लिए भी कोई मुकद्दस दरख्त बता दें कि जिस पर हम अपनी तलवारें वगैरह लटका दिया करें तो हमको भी अपने फ़तेह की खुशखबरी मिल जाए पहले, या कम से कम हमारे अकीदे के मुताबिक। सुभान अल्लाह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दंग रह गए
कहा तुम लोगों का मुतालबा तो उसी तरह जिस तरह से बनी इसराइल ने मूसा अलैहिस्सलाम से अपने काफिरों को देख करके जिस तरह उनका यानी बातिल माबूदों में अकीदा था और उन्होंने कहा मेरे लिए भी ऐसे बछड़ा बना दो या कुछ बना दो जिसे हम वो करते हैं, तो आपने फरमाया बिल्कुल तुम लोगों ने बनी इसराइल की तरह बात की, इजअलना इलाहन कमा लहुम आलिहा, ऐ मूसा अलैहिस्सलाम हमारे लिए भी ऐसा माबूद बना दे जो उनके लिए माबूद है, उन्हीं की तरह हम भी काम करें। कि देखिए एक एक बड़ा मसला है, इंसान ईमान बिलग़ैब जब तक नहीं लाता है, ये मादी निगाहें मादी माबूद को तलाश करती हैं, ये हमारी निगाहें जो है ना अपने सामने किसी माबूद को तलाश करती हैं जिसको मैं देखूँ। और बहुत सारे लोग कहते हैं ना कि हमने अल्लाह को देखा नहीं है ना, कैसे ईमान ले आऊँ, वो बोलते भी हैं ज़बान से, वही बात जो दिल के अंदर रहती है निकल आती है। तो ये मसला बहरहाल था और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी अकीदे पर रहने के सबब कुफ्फार मक्का से मुशरिकीन अरब से आपने लड़ाइयाँ की, ठीक है। तो हमारे अंदर क्या सुरखाब का पर लग गया कि भाई ठीक है वही काम अगर काफिर लोग करें तो काफिर और वही काम अगर हम करें तो हम मुसलमान, हमारे ईमान पे कोई फ़र्क, वो अकबर इलाहाबादी का जो शेर है कि यहूद ये करें तो यहूद और हम अगर वही काम करें तो फिर भी हम मुसलमान, बल्कि हम वो काम करें जिसको देखकर, वो पूरा शेर तो मुझे याद नहीं है लेकिन मजमून उसका कि देखकर शर्माए यहूद, कि हमारा काम ऐसा है कि यहूद भी शर्म खा जाए फिर भी हमारे ईमान पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है और यहूद यहूद है हम मुसलमान हैं, काम वही कर रहे हैं। मक्का के काफिर काफिर थे जिनको अल्लाह ने कहा ये जहन्नम में जाएंगे और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे बाकायदा जिहाद किया और हम कहते हैं नहीं साहब हम तो मुसलमान हैं, क्या फ़र्क पड़ता है अगर किसी मज़ार पर चले गए, क्या फ़र्क पड़ता है अगर हमने किसी को मुर्गा दे दिया। तो अभी सिर्फ एक बात मैं ज़िक्र करके अपनी बात ख़त्म करूँगा इंशाल्लाह। सिफारिश की जो बात चल रही थी, सिफारिश की बात, तो सिफारिश अल्लाह के यहाँ, हम तो दुनिया की मिसाल दिए ना, अब अल्लाह की मिसाल सुन लीजिए कि अल्लाह के यहाँ सिफारिश किसकी कबूल होगी और किसके लिए कबूल होगी। याद रखें सिफारिश, बल्कि कबूलियत से पहले सिफारिश करने की इजाज़त के बगैर कोई बंदा अल्लाह के पास सिफारिश कर ही नहीं सकता है। सूरह बकरा के अंदर आयतुल कुर्सी है ना, आयतुल कुर्सी में क्या है, अल्लाह ने इनकार किया, कोई बंदा बगैर अल्लाह की इजाजत की सिफारिश नहीं कर सकता। मन ज़ल्लज़ी यशफ़ा इंदहु इल्ला बिइज़्निही। हत्ता कि अब यहां इस नुक्ते पे आप देखें, इस नुक्ते पे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैदान महशर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफारिश करेंगे, सिफारिश करेंगे, लेकिन वो कंडीशन देखिए जिस कंडीशन में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफारिश करेंगे। लोग आदम अलैहिस्सलाम से शुरुआत करेंगे, आदम के पास जाएंगे, आप अबुल बशर हैं, आप हमारे बाप हैं, आप अल्लाह से सिफारिश कीजिए, हम लोग बहुत परेशानी में हैं, अल्लाह परेशानी दूर फरमाए, जो भी इनकार कर देंगे, नहीं मैंने बहुत बड़ा गुनाह किया है, मेरी हिम्मत नहीं ये करने की। उसके बाद नबियों के पास जाते जाते अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आएंगे तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहेंगे कि हाँ हम, यानी आप तैयार हो जाएंगे, लेकिन तैयार हो के क्या फौरन या अल्लाह मुझे ये दे दे, या अल्लाह मेरे इंसानों को मैदान महशर की परेशानी दूर कर दे, आपने शुरू कर दिया फौरन, नहीं आप सजदे में गए। और कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि सजदे में जाने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान पर यानी ऐसे ऐसे हमद सना जारी फरमाएंगे कि जिससे अल्लाह फिर खुश हो जाएगा और कहेगा या मोहम्मद इरफा रासक, ए मोहम्मद सर उठाओ। इतनी हमदो सना बयान करेंगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह रब्बुल आलमीन कि अल्लाह खुश हो जाएगा, अल्लाह राज़ी हो जाएगा, अल्लाह इजाज़त दे देगा। मन ज़ल्लज़ी यशफ़ा इंदहु इल्ला बिइज़्निही। आपने इजाज़त लेने के लिए सजदा किया है, यहाँ पर इजाज़त लेने के लिए सजदा किया और अल्लाह की खूब हमद सना बयान की, फिर जाकर आपको इजाज़त मिली इरफा या मोहम्मद इरफा रासक, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना सर उठाओ, सल तुता मांगो दिया जाएगा,
इश्फा तो शफा, सिफारिश करो कबूल की जाएगी, इजाजत मिल गई। अच्छा ठीक है, अभी पहला नुक्ता समझ में आ गया कि अल्लाह की इजाजत के बगैर किसी को सिफारिश करने की जुरात नहीं होगी अल्लाह के यहाँ। ठीक है, अब सिफारिश किसके लिए होगी, किसके लिए सिफारिश हो सकती है? काफिरों के हक में किसी की सिफारिश कबूल होगी? मुशरिकों के हक में किसी की सिफारिश कबूल होगी? नहीं, हो नहीं सकता। तो आप जो अमल कर रहे उस शिर्क का अमल, अल्लाह को छोड़कर गैरुल्लाह के पास आप इबादतें लेकर जाते हैं, अपने नजर व नियाज लेकर जाते हैं, ये अमल आपको खुद अल्लाह की, अल्लाह के नज़दीक की गई सिफारिश के हक से महरूम कर देगा। क्योंकि मुशरिकीन के लिए अल्लाह के यहाँ किसी को सिफारिश करने की इजाज़त नहीं होगी। क्यों? अल्लाह फरमाता है वला यशफाउना इल्ला लिमन इर्तदा, सिर्फ उसी के लिए सिफारिश कर सकते हैं जिसकी सिफारिश से अल्लाह राज़ी होगा। और अल्लाह काफिरों के सिलसिले में, मुशरिकों के सिलसिले में तो पहले ही फरमा चुका है, मौजू खारिज अज बहस है। मुशरिकों का मामला सिफारिश के अंदर दाखिल हो ये पहले से खारिज कर दिया है अल्लाह तबारक तआला ने, इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युशरका बिही व यग़फिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तसव्वुर कीजिए आप सैयदो वलदे आदम हैं और अपनी माँ के लिए मग़फ़रत की दुआ करना चाहते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मैंने अपनी वालिदा के लिए मग़फ़रत की दुआ की इजाज़त मांगी अल्लाह से, अल्लाह ने इजाज़त नहीं दी। हाँ, कब्र की ज़ियारत की इजाज़त मांगी, वो इजाज़त मिल गई और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी माँ की कब्र की ज़ियारत की। तसव्वुर करने, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि हम हमा शुमा की बात नहीं कर रहे, सैयदुल मुरसलीन और अपनी वालिदा के लिए मग़फ़रत की दुआ की इजाज़त मांग रहे हैं, इजाज़त अल्लाह के दरबार से नहीं मिल रही है। और जब इजाज़त नहीं मिली तो अल्लाह के इस नबी को, इस प्यारे नबी को अपनी माँ के लिए मग़फ़रत तलब करने की जुरत नहीं हुई। तो फिर हम और किसी का क्या तसव्वुर कर सकते और क्या दावा कर सकते हैं कि नहीं ये हमारी सिफारिशी बनेंगे ये क़्यामत के दिन? और वो जो, यानी हमारे इंडिया और पाकिस्तान की अजीब कहानी है, हो सकता है ऐसी कहानी और कहीं ना मिलती हो जो बड़ी मज़ेदार कहानी है कि मलकुल मौत से लड़ जाते हैं और अल्लाह यानी फरिश्तों से जहन्नम में लेके जा रहे होंगे, वो फरिश्ते वो छीन कर लाएंगे और जन्नत में डाल देंगे और क्या क्या कहानियाँ हैं, सुभान अल्लाह। मुझे ताज्जुब इस बात पर होता है कि लोग इस तरह के वाकयात, या वाकयात तो इसको कह नहीं सकते, इस तरह के किस्से बयान कैसे करते हैं और बयान करने की जुरत कैसे करते हैं। उनको वमा कदरुल्लाह हक़ कदरे, उनको दरअसल अल्लाह की अज़मत का पता नहीं है, अल्लाह की कुदरत का पता नहीं है, अंदाज़ा नहीं है, इसलिए ऐसी बातें कह जाते हैं, इसलिए वसीले की बातें कर जाते हैं, इसलिए शिर्क की बातें करते हैं और ईमान पर कोई फ़र्क आने की बात नहीं सोचते। तो अभी दो बातें जो हम लोगों ने पढ़ी है, यानी पहला कायदा क्या है कि जो अकीदा कुफ्फार मक्का का गैरुल्लाह को रब नहीं मानते थे, रब हकीकी किसको मानते थे? अल्लाह को मानते थे, बस गैरुल्लाह को पुकारते थे इसलिए कि वो उनके सिफारशी बन जाएं, इसलिए कि उनको अल्लाह से करीब कर दें, यही है मसला ना। इसके बावजूद भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके साथ जंग किया और आपने फरमाया है उमिर तो अन उकातिल الناس حتى يشهدوا ان لا اله الا الله। अब इसका मतलब यह हुआ कि जो लोग ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार करने के बावजूद भी अपने अमल से इस माने और इस ला इलाहा इल्लल्लाह के तकाजे को पूरा नहीं करते, उनमें और कुफ्फारे मक्का में कोई ज़्यादा फ़र्क
نہیں ہے نتیجے کے اعتبار سے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ پروردگار ہم تمام مسلمانوں کو اپنا دین صحیح ڈھنگ سے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. رب العالمین ہمیں اپنے عقیدے کی اصلاح کرنے کی توفیق بخشے. پروردگار ہمیں توحید کو کما حقہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس پر چلنے کی اس پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين. من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من